हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू एडुसेट क्लासेस। टुडे आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट द ब्रिक्स। व्हाई? बिकॉज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया हैज़ एड्रेस्ड द 12th ब्रिक्स समिट व्हिच वाज होस्टेड बाय रशिया ऑन 18th of November 2020 एंड इट्स थीम वाज ग्लोबल स्टेबिलिटी, शेयर्ड सिक्योरिटी एंड इनोवेटिव ग्रोथ। So let's have a look over the topics which I am going to touch step by step are BRICS, what is BRICS, its objective, the area of cooperation among BRICS countries, importance for India, new development bank, contingency reserve arrangement, what is the importance of 12th BRICS summit for India and China, and India's stand at the summit. So let's start. First, BRICS. BRICS is an acronym for the world five leading emerging economies. These are Brazil, Russia, India, China and South Africa. In 2001, British economist has coined the name BRIC, that is Brazil, Russia, India and China. Earlier, South Africa was not a member of BRIC. South Africa joined it in 2010, and the first BRIC summit was took place in 2009 in the Russia, and its main focus was on the issues such as the reform of the global financial architecture. Its chairmanship of the forum is rotated annually. Its chairman rotated annually among the member, that is in accordance with the acronym Brazil, Russia, India, China and South Africa. This summit convened annually. The leader meets annually and its main objective is to deepening the economic cooperation among the member countries for the sustainable and equitable development, and also ensure that the relations are built on the basis of economic strength of individual countries, and so that competition can be avoided wherever possible. Okay, so the main reason of establishment of main reason of formation of BRICS nation was that after the 2008 financial crisis, there was the dollar dominated monetary market collapsed, and after that crisis there was a question raised on its reliability and sustainability, so the BRICS nation was formed. Next, what is the area of cooperation? BRICS nations cooperate in the area like economic cooperation. Economic cooperation means that trade and investment in various sectors are already increasing among the BRICS countries, and they have already concluded a certain agreement in the areas like innovation, custom, strategic cooperation between BRICS countries and National Development Bank and contingency reserve arrangement. So economic cooperation BRICS nation cooperate karti hai. Pupil to pupil exchange in the area. Next one is pupil to pupil exchange in the areas like culture, sports, education, film. Which will ultimately develop the spirit of openness and inclusiveness and diversity and mutual learning. Third area is political and security cooperation. So with the aim to achieve peace, security, development and cooperation for more equitable and fair world. And last is cooperation mechanism. Cooperation mechanism can be achieved through the track 1, track 2 and track 3 diplomacy. So what is this track 1, track 2 and track 3 diplomacy? Track 1 diplomacy means where the formal diplomat engaged between the national government. So track 1 means jahan par formal diplomats jo rehte hain, diplomatic leaders jo rehte hain, wo engage karte hain do government ke beech mein. So that is track 1 diplomacy. Track 2 diplomacy means where the engagement through government affiliated institution like state owned enterprise या business council state की कोई है, उसने उसके साथ engagement हुआ है, उसने participation किया है, तो that is track 2
डिप्लोमेसी एंड Track 3 डिप्लोमेसी मीन्स जहाँ पे सिविल सोसाइटी और पीपल टू पीपल एक्सचेंज होता है, तो दैट इज Track 3 डिप्लोमेसी. नेक्स्ट इज इम्पॉर्टेंस फॉर इंडिया. वाई ब्रिक्स इज इम्पॉर्टेंट फॉर इंडिया? बिकॉज टेररिज्म, क्लाइमेट चेंज, फूड एंड एनर्जी सिक्योरिटी, रिफॉर्म ऑफ ग्लोबल गवर्नेंस आर द की एरिया ऑफ कंसर्न. इंडिया कैन बेनिफिट फ्रॉम द कलेक्टिव स्ट्रेंथ ऑफ ब्रिक्स नेशन बाय कंसल्टेशन एंड कॉपरेशन ऑन दीज इश्यूज. दैट इज़ वाई द इट इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर इंडिया. एंड इफ यू टॉक अबाउट द वॉट आर द चैलेंजेस, सो द मेन चैलेंज इज़ द चाइनाज अनप्रेसिडेंटेड इकोनॉमिक ग्रोथ रेट हैज़ बीन अ नो मैच फॉर रिमेनिंग फोर नेशन. चाइना इज़ अ बिगेस्ट मेंबर इज़ द बिगेस्ट मेंबर ऑफ द ग्रुप. सो इट्स अनप्रेसिडेंटेड ग्रोथ रेट हैज़ नो मैच विद द रिमेनिंग नेशंस, स्पेशली वी टॉक अबाउट द ब्राज़ील एंड साउथ अफ्रीका. सो दीज कंट्रीज आर वेरी लो इकोनॉमिक ग्रोथ एज कम्पेयर टू चाइना. एंड सेकेंड रीज़न इज लार्ज जियोग्राफिकल डिस्टेंस बिटवीन द मेंबर स्टेट्स नेशंस. सो इट बिकम डिफिकल्ट फॉर द नेशंस फॉर द ग्रुप टू वर्क ओपन. इट बिकम डिफिकल्ट फॉर द ग्रुप टू वर्क अपॉन अ कॉमन ट्रेड एजेंडा. लाइक द जो जोग्राफिकल डिस्टेंस है, एक तरफ एक जगह ब्राज़ील है, दूसरी जगह अफ्रीका का साउथ अफ्रीका है, फिर इंडिया चाइना, तो इनका जोग्राफिकल लोकेशन में डिस्टेंस बहुत ज़्यादा डिस्टेंस होने की वजह से दोनों कंट्री जो सारी कंट्रीज हैं वो आपस में कॉमन ट्रेड एजेंडा फॉलो नहीं कर पाती हैं. ये मेनली दो चैलेंजेस हैं. नेक्स्ट इज़ वॉट इज़ न्यू डेवलपमेंट बैंक. सो न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है वो फर्टिलाइजर डिक्लेरेशन जो 6 ब्रिक्स सबमिट हुआ था फर्टिलाइजर 2014 में, उसमें ब्रिक्स सबमिट को साइन किया गया था. इसका हेडक्वार्टर संघाई में है. ठीक है. एंड इसका मेन फोकस क्या था? टू लेंड मनी ऑन इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रोजेक्ट. सो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ याद रखना कि जो NDA है, नेशनल डेवलपमेंट बैंक, वो सिर्फ मेंबर कंट्रीज़ को ही लोन नहीं देता है, बट अदर जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है जिनको जहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चरल लोन की ज़रूरत है, रिक्वायरमेंट है, तो वहाँ पे भी जो NDA है वो लोन देता है. इवन कोविड के टाइम पे मई में ऐसा वो $1 बिलियन का असिस्टेंस इंडिया को भी प्रोवाइड किया गया था. और इसमें जो जितनी भी कंट्रीज होती हैं उनका इक्वल वोटिंग राइट रहता है एंड इक्वल शेयर रहता है. शेयर होल्डिंग पैटर्न जो होता है और वोटिंग राइट इक्वल रहता है, दैट इज़ 20-20% रहता है सभी का. ओके. और कौन कौन से एरिया में एक ऑपरेट करती हैं? क्लीन एनर्जी, ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर, इरीगेशन, सस्टेनेबल अर्बन डेवलपमेंट, इकोनॉमिक कोऑपरेशन अमंग द मेंबर कंट्रीज़ के बीच में इन एरियाज़ में कोऑपरेशन होता है. ठीक है. नेक्स्ट इज कंटिंजेंट रिजर्व अरेंजमेंट. ये कंटिंजेंट रिजर्व अरेंजमेंट भी ब्रिक्स में 2015 में स्टैब्लिश किया गया था. और इसका मेन एम क्या था कि ना, टू प्रोवाइड अ शॉर्ट टर्म लिक्विडिटी सपोर्ट टू द मेंबर कंट्री. सपोज इफ एनी मेंबर कंट्री इज फेसिंग बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस, सो एट दैट टाइम द शॉर्ट टर्म लिक्विडिटी सपोर्ट प्रोवाइड करती हैं फॉर स्ट्रेंथनिंग फाइनेंशियल स्टेबिलिटी. सो इसके लिए कंटिंजेंसी रिजर्व अरेंजमेंट बनाया गया था. और इसके कंटिंजेंसी फंड जो इनिशियली $100 बिलियन का रखा गया है. नेक्स्ट इज वॉट इज़ द इम्पॉर्टेंस ऑफ 12th BRICS Summit. जो 12th BRICS Summit का इम्पॉर्टेंस क्या है? सो एज वी ऑल नो दैट रिसेंटली टेंशंस आर गोइंग ऑन इंडिया चाइना बॉर्डर. सो दिस इज़ एन अपॉर्चुनिटी फॉर बोथ द लीडर्स टू एक्सचेंज देयर थॉट ऑन द की एरियाज एंड
एंड रिसेंटली संघाई कॉपरेशन SCO मेंबर्स की और ब्रिक्स समिट अभी रिसेंटली हुई है. सो दिस इज़ एन अपॉर्चुनिटी फॉर द एक्सचेंज ऑफ आइडियाज़ बिटवीन द टू कंट्रीज. अब हमारे प्राइम मिनिस्टर का क्या स्टैंड था ब्रिक्स नेशन के ऊपर, तो दो मेन एरिया हैं जहाँ पे कोर कंसर्न एरिया जो प्राइम मिनिस्टर ने बताए थे, वन इज़ टेररिज्म एंड अनदर इज़ अ इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म. सो प्राइम मिनिस्टर ने बोला है कि एज वी ऑल नो दैट वर्ल्ड बिगेस्ट प्रॉब्लम टुडे इज़ टेररिज्म, एंड सो ही सेड दैट द कंट्रीज हु सपोर्ट एंड स्पॉन्सर द टेररिज्म मस्ट बी हेल्ड रिस्पॉन्सिबल. एंड इंडिया एक्नॉलेज द रशियन सपोर्ट ऑन द ब्रिक्स काउंटर टेररिज्म स्ट्रैटेजी. अपार्ट फ्रॉम दैट इंडिया हैज़ ऑल्सो अलाइंड विद द ब्राज़ीलिया डिक्लेरेशन विच वॉज साइंड इन 11th ब्रिक्स समिट विच वॉज हेल्ड इन 2019 ब्राज़ील में हुई थी. ठीक है, तो वहाँ पर ब्राज़ीलिया समिट ब्राज़ीलिया डिक्लेरेशन साइन किया गया था विच कंडेम द टेररिज्म इन ऑल फॉर्म एंड मैनिफेस्टेशन. अपार्ट फ्रॉम दैट अनदर कोर कंसर्न एरिया वॉज द इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म. प्राइम मिनिस्टर ने बोला है कि इंडिया इज़ अ फर्म सपोर्टर ऑफ द मल्टीलेटरलिज्म. इंडिया किसको सपोर्ट करता है, मल्टीलेटरलिज्म की बात करता है. ठीक है, सो द क्वेश्चन हैज़ रेज्ड ऑन द इफेक्टिवनेस ऑफ द ग्लोबल इंस्टीट्यूशंस लाइक WHO हो गया, WTO हो गया. कोविड के टाइम पे WHO पे सभी ने सवाल खड़े किए थे. IMF हो गया, उसके अलावा UNSC हो गया. UNSC जो UN नेशन ये सब 1944-45 के टाइम पे बने हुए हैं, तो जब से ही 75 ईयर्स ऑलमोस्ट हो रहे हैं और इनमें कोई भी चेंज नहीं आया है. सो दैट इज़ वाई देर इज़ द क्वेश्चन इज़ रेज्ड बाय द मेंबर स्टेट्स के द्वारा. एंड इंडिया ने सपोर्ट मांगा है कि जो UN ब्रिक्स कंट्रीज़ हैं वो हमारा सपोर्ट करें. रेज द इशू ऑफ क्रेडिबिलिटी एंड इफेक्टिवनेस एंड द इंस्टीट्यूशन दैट मस्ट नेसेसरी to global governance and ask for the support from the BRICS partners. Apart from that, India has also talked about the COVID-19 pandemic because the world economy was worsely affected by the COVID-19 pandemic. So India highlighted the importance of BRICS nations in that scenario, and India said that the world as a 42% of the jo BRICS hai, they contribute 42% of the world population. This जो 42% ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन है वो ब्रिक्स कंट्रीज में रिसाइड करती है, प्राइम मिनिस्टर का बोलना है. तो ये है ना, बहुत मेजर इंजन बन सकता है वर्ल्ड में. ये इकोनॉमिक जो इश्यूज चल रहे हैं, स्लो डाउन चल रहा है, उसको रिकवर करने में. एंड इंडिया ऑल्सो हाईलाइटेड द स्कोप ऑफ इमर्जिंग ट्रेड अमंग द ब्रिक्स कंट्रीज़ के बीच में जो इमर्जिंग ट्रेड है. अपार्ट फ्रॉम दैट नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर ने हम आत्मनिर्भर भारत की भी बात करी है कि है ना, सेल्फ रिलायंट इंडिया उन्होंने बोला है जो कैंपेन चल रहा है, दैट विल इंडिया कैन बिकम अ फोर्स मल्टीप्लायर फॉर द पोस्ट COVID-19 वर्ल्ड में. एंड सेल्फ रिलायंट इंडिया विल ऑल्सो कॉन्ट्रीब्यूट टू द ग्लोबल वैल्यू चेन. एंड नेक्स्ट जो 2021 का जो ब्रिक्स समिट है वो इंडिया में होना है. और इसमें उन्होंने बोला है इसमें ऑलमोस्ट नेक्स्ट ईयर 15 ईयर्स पूरे हो जाएंगे ब्रिक्स समिट को. तो प्राइम मिनिस्टर ने ये भी बोला है कि जो हमारे शेरपास हैं, शेरपास कौन होते हैं, जो दूसरी कंट्रीज़ में हमारी कंट्रीज़ को, मतलब जो ऑर्गेनाइजेशन है उसमें हमारी कंट्रीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं, हमारी कंट्रीज़ के जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं जो ऑर्गेनाइजेशन में रिप्रेजेंट करते हैं कंट्री को, उनको शेरपास बोलते हैं. सो हमारे जो शेरपास हैं, दे कैन मेक अ रिपोर्ट टू इवेल्युएट द वेरियस डिसीजन टेकन बाय अस इन द पोस्ट इन द पास्ट ईयर. सो पास्ट ईयर में हमने जो भी डिसीजंस लिए हैं उनको ये इवेल्युएट करके एक रिपोर्ट बना सकते हैं कि हमारे जो डिसीजंस थे कहाँ पे लैग कर रहे हैं, क्या क्या और इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है. सो दैट इज़ इट फॉर द डे फ्रेंड्स. आई होप यू लाइक द वीडियो. Please do like, share and subscribe, and thank you for watching this video. Bye-bye.